Hello students, myself Aman Thakur, assistant professor in chemistry at Modern Group of Colleges. In today's lecture we will discuss about the analytical balance जो कि बहुत ही commonly हम अपनी labs में use करते हैं. The objective of this video is to know the meaning of analytical balance and how to use it properly with proper handling and care. So first of all, analytical balance. What is analytical balance? An analytical balance is a class of balance designed to measure small mass in the sub-milligrams range. Or we can say that an analytical balance is a class of balance designed to measure small mass of sub-mg range. The measuring pan of analytical balance is inside a transparent enclosure with doors so that dust does not collect and so any air currents in the room do not affect the balance operation. As you can see in the figure that there are the doors at the sides of the balance so that the dust particles will not be able to enter inside the chamber. Then a second point, electronic analytical scales measure the force needed to counter the mass being measured rather than using actual masses. Now next is the most important point is where to place the analytical balance. जब भी हम अपने लैब में कोई इंस्ट्रूमेंट प्लेस करते हैं तो हमें इस बात का पूरा ध्यान रखना पड़ता है कि हमें उस चीज़ को कहाँ पे रखना चाहिए ताकि उसके ऊपर कोई एक्सटर्नल फोर्स या कोई ऐसी चीज़ जिससे कि वो ख़राब हो जाए वो उसके आसपास ना हो. सो वी हैव टू टेक प्रॉपर केयर अबाउट इट. सो इन द केस ऑफ एनालिटिकल बैलेंस वी शुड प्लेस इट एट द प्लेस वेयर मैक्सिमाइजेस एक्यूरेसी जो है वो ज़्यादा हो, मतलब एक्यूरेसी लेवल जो है वो हाई हो. ऐसा ना हो कि आपने अपने एनालिटिकल बैलेंस को एक विंडो के पास रखा हो और जब हवा आए तो आप जब उसमें वेट करने लगो तो एयर जो है वो आपके जो आप वेट करने लगे हो जिस चीज़ का वो चीज़ जो है वो वहाँ पे बिखर जाए, स्प्लिट आउट हो जाए. ठीक है, सो वी शुड टेक प्रॉपर केयर अबाउट इट. हमारा जो एनालिटिकल बैलेंस है वो विंडो के पास ना हो. देन शुड नॉट लोकेट इट वेयर टेम्परेचर सच इज नियर अ विंडो वेयर डायरेक्ट सनलाइट और नेक्स्ट टू कूलिंग और हीटिंग वेंट्स. अगेन ट्वीटेड दैट कि विंडो के पास अगर है तो ऑब्वियसली वहाँ से सनलाइट भी आएगी, उसकी वजह से क्या होगा उसके टेम्परेचर में भी फ्लक्चुएशंस होंगी. फॉर एग्जांपल आप किसी पाउडर को मेजर करने लगे हो, अगर वहाँ पे ह्यूमिडिटी ज़्यादा है, ठीक है, या फिर कोई और चीज़ की प्रेजेंस है, एयर फ्लो है, तो उससे क्या होगा कि आपका आपकी जो मेजरमेंट्स हैं उसमें एक्यूरेसी जो है वो नहीं आएगी. राइट, आपको जितनी चीज़ एक्यूरेट चाहिए you will not get that. So you should have to take proper care regarding this कि where to place the analytical balance. और हमें इसको ऐसी जगह पर रखना चाहिए जहाँ पर sunlight ना हो, air flow ना हो, dust particles जिसमें enter ना कर सकें. right? next, where it is used. these include pharmaceutical, food, plastic and chemical manufacturing, quality assurance labs and calibration laboratories, etc. No matter what type of analytical method you use, analytical balance precisions and accuracy are essential for weighing samples as well as reagents for solution preparations. कहाँ कहाँ use होती हैं? Pharmaceuticals में, food industries में, plastic and chemical manufacturing में हम इसका use करते हैं. No matter कि हम किस तरह का मेथड्स को हम यूज़ कर रहे हैं मेजरमेंट्स के लिए, बट वी नीड एनालिटिकल बैलेंस टू मेजर अवर सैम्पल्स. राइट, देन हाउ इट वर्क्स, एनालिटिकल बैलेंस काम कैसा करता है. इन स्टेप नंबर वन, टू प्रिपेयर द बैलेंस फॉर वेइंग योर सैम्पल बाय लेबलिंग एंड जीरोइंग इट. चेक वेदर द लेबलिंग बबल ऑन द वेइंग चैम्पर floor is centered or adjusted the leveling screw located underneath. then close the chamber doors and briefly press down on the control bar till a row of zeros is displayed. step number 2,
Solid objects can be weighed directly on the balance pen by opening the chamber doors and placing the object on the pen. The readout will be displayed after you close the doors. Number 3. Use the appropriate container for weighing liquids, powders, or granular substances. Start by placing the container on the pen and zeroing the balance. Then, carefully add the sample. Close the doors and check the readout. And the last, 4th step, if the chemicals have split on the balance, it should be cleaned thoroughly. Shut it down. After you are done using with your weighing procedures for the day. Now, how to maintain the analytical balance? ये तो हमने देख लिया कि कहाँ पे रखना चाहिए, कहाँ पे कैसे हमें इसको यूज़ करना चाहिए. नाउ मेंटेनेंस जो है वो किसी भी इंस्ट्रूमेंट की वो बहुत ही नेसेसरी है. अगर हम किसी चीज़ को मेंटेन करके नहीं रखेंगे तो वो जो है एक टाइम पे आके ख़राब हो जाएगी, और अगर प्रॉपरली मेंटेन नहीं करेंगे तो वो टाइम से पहले ही ख़राब हो जाएगी. सो हाउ टू मेंटेन द एनालिटिकल बैलेंस. नंबर 1, मोप अप एंड स्प्लिट लिक्विड्स एंड ब्रश एनी स्प्लिट केमिकल्स फ्रॉम द वेइंग चैम्बर. देन क्लीन द ग्लास डोर्स. Remove dust from the exterior of the cabin. Clean up any split chemicals from the balance bench area. मतलब जब भी आप वे करके हटो, आप सबसे पहले उसको क्लीन करो, ठीक है. अगर वहाँ पे आपका कोई केमिकल या कोई सैम्पल आपका गिर गया है एनालिटिकल बैलेंस के आसपास, यू मस्ट हैव टू क्लीन दैट, ताकि ऐसा ना हो कि जब आप नेक्स्ट टाइम अपना सैम्पल की मेजरिंग करने जाओ तो जो ऑलरेडी वहाँ पे स्प्लिटेड सैम्पल आपका है उसका भी वेट साथ में ही मेजर हो जाए. सो वहाँ पे क्या हो जाएगी, एक इनएक्यूरेसी आ जाएगी हमारे मेजरमेंट्स में. सो इट शुड बी टेकन केयर दैट कि बिफोर गोइंग टू टेक द मेजरमेंट्स ऑफ एनी सैम्पल वी शुड क्लीन दैट. एंड आफ्टर द डन यू हैव टू क्लीन द एनालिटिकल बैलेंस विद द सॉफ्ट क्लोथ और इथेनॉल. सो दिस इज ऑल अबाउट द एनालिटिकल बैलेंस, हाउ टू मेंटेन दैट, हाउ इट्स वर्किंग एंड व्हाट इट इज. आई होप यू विल Like this. Thank you.